हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। जल्दी से प्रिपरेशन करते हैं आज के लंच की। हमने फटाफट तेल लिया और उसमें कुछ खड़े मसाला डाल के चिकन बनाने की तैयारी की। फिर हमने हमने सोचा इतने चिकन बन रहा है, इतने घर का काम कर लेते हैं, घर का काम करते हैं। इसलिए हमने कमल की तय करी और अपना बेड वगैरह साफ़ किया। बेड वगैरह अच्छे से साफ़ वाफ करके हमने सोचा चलो जल्दी से झाड़ू लगा देते हैं, हमारा काम हो जाएगा। झाड़ू लगाई, झाड़ू लगाते लगाते फिर उसके बाद में हम फटाफट से नहाने चले गए। नहाते हमारा काम हो गया और फिर हम अपना बैग लिया। बैग लेके साथ ही हम चलने लगे। आई होप आप अच्छे होंगे। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है तो आप हमें सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं हम नेक्स्ट व्लॉग में। आपको आप अपनी खैरियत से रहिए।